तो अभी महिंद्रा 585 है भाई, ये चढ़ेगा। टॉप लो के अंदर आ रहा है, देखते हैं चढ़ पाता है या नहीं। देखियो भाई, अरे भाई ये तो भाई सोनालिका के बराबर आके रुक चुका है। यहाँ तक सोनालिका वाला आया था। लगता है भाई को दूसरा चांस लेना ही पड़ेगा। अरे भाई, अरे भाई ये तो उछल उछल के आ रहा आगे की तरफ। देखो ट्रैक्टर, ये गलत हो गया भाई थोड़ा सा, पीछे जाने की वजह से थोड़ा सा भी। फिर भी देखते हैं। बिल्कुल सोनालिका ट्रैक्टर के बराबर आ चुका है अभी। अभी देखना ट्रैक्टर आगे से हुई है, देखे भाई। अरे अरे भाई